अरे ओ बाबा बुलडोजर, खाली हवे में उड़ते रहोगे कि नीचे भी आओगे रे? ये ससुरा 2 मिनट भी शांत नहीं रह सकता। इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं लालू जी? इस उम्र में गुस्सा करना अच्छी बात नहीं। अगर बीपी हाई हो गया ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। जब से तेजू बेटवा को 25 सीटों का प्रसाद मिला है ना, लालू पार्टनर थोड़ा उखड़ा उखड़ा सा रहने लगा है। लगता है हार का सदमा बहुत अंदर तक लगा है बेचारे को। नीतीश जी, 25 सीटें मिलने के बाद अगर ऐसी हालत है तो सोचिए, अगर शून्य में सिमट गए होते तो इनका क्या हाल होता। इनका तो मोई मोई हो जाता।